कि प्रकृति का नियम है, जिसे जितना चाहोगे उसे उतना ही दूर पाओगे। और उसी बिहाफ पर ये बात मैं आपके सामने रखना चाहता हूं कि नतीजे की कोई परवाह नहीं मुझे, लेकिन प्रयासों का अपना अलग ही मजा है ना। नतीजे की कोई परवाह नहीं मुझे, लेकिन प्रयासों का अपना अलग ही मजा है। जो आप एफर्ट डाल रहे हो ना, मतलब इस चीज को आप पॉजिटिव लीजिए। मैं हमेशा से कहता हूं कि कभी भी प्रयास इसलिए नहीं होता कि तुम लायक नहीं हो, प्रयास इसलिए होता है कि मैं लायक कैसे बन सकता हूं। आई बात समझ में? तो हमें डिजर्विंग बनना है। जिस दिन हम उस चीज को डिजर्व करने लग गए ना, वो चीज हमारी हो जाएगी। बहुत बढ़िया बात है।